दोस्तों, क्या आप जानते हैं स्पेस में छींकना डेंजरस हो सकता है। स्पेस शूट का हेलमेट एक क्लोज्ड लाइफ सपोर्ट सिस्टम होता है। छींकने पर पानी के माइक्रोस्कोपिक ड्रॉपलेट्स और पार्टिकल्स निकलते हैं। ज़ीरो ग्रेविटी में ये गिरते नहीं बल्कि हेलमेट के अंदर ही सस्पेंड हो जाते हैं। एस्ट्रोनॉट जब सांस लेता है वही ड्रॉपलेट दोबारा इनहेल हो जाते हैं। इससे 3 प्रॉब्लम होती हैं। रेस्पिरेटरी इरिटेशन, हेलमेट की विजिबिलिटी कम होती है और कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का सर्कुलेशन सिस्टम बिगड़ जाता है। ऐसे ही फैक्ट्स के लिए हमें सब्सक्राइब करें।